अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ टमाटो की चटनी की रेसिपी शेयर करेंगे। बहुत ही आसान और डिलीशियस होती है और टेस्टी होती है। बहुत कम समय में बन जाती है। बहुत कम सामान इसमें डलता है, टमाटो, प्याज, हरी मिर्च, ज़ीरा और हरा धनिया। चलिए देखिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। हमने टमाटो चॉप करके रखे 1 किलो। ये हमने आधा किलो प्याज लिए, उसको बारीक बारीक काट लिया। ये 1 टेबल स्पून ज़ीरा लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया काटा है हमने बारीक, और ये 8 से 10 हरी मिर्च लिए हैं। आप अपने जायके के मुताबिक इसको तीखा भी कर सकते हैं, हरी मिर्च की तादाद और बढ़ा सकते हैं। यह हमने 100 ग्राम के आसपास ऑयल गरम किया है। अब हम इसमें ज़ीरा डालेंगे सबसे पहले। इसके बाद हम ये प्याज डालेंगे और इसको सुनहरा करेंगे। इसको लगातार चलाते हुए इसको सुनहरा करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप इसको अपने घर में ज़रूर बनाइए। फैमिली और फ्रेंड में भी शेयर कीजिएगा। आप इसको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, ऑफिस में, बच्चों को स्कूल में। पकने के बाद ये खुश्क हो जाता है क्योंकि इसमें पानी नहीं डलता, कुछ मसाले भी नहीं डलते हैं, बस टमाटो का ही पानी होता है, उसी में ही पक जाता है। प्याज लगभग ब्राउन हो गई है, इससे ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे इसको। अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देते हैं। आप अपनी जायके के मुताबिक इसमें हरी मिर्च डालें क्योंकि तीखी अच्छी लगती है। और प्याज, जैसे टमाटो 1 किलो है तो प्याज हमेशा आधा किलो डालनी चाहिए। अगर ज़्यादा डालेंगे तो उससे मीठे हो जाते हैं, इसीलिए प्याज की मात्रा कम रखनी चाहिए। अब इसको थोड़ा सा और मिर्च के साथ फ्राई करने के बाद हम इसमें टमाटो ऐड करेंगे। अब हम इसमें टमाटो ऐड करेंगे। टमाटो में ऑलरेडी बहुत पानी होता है, इसीलिए हम इसको बिना पानी के पकाएंगे। इसको हम ढक देंगे थोड़ा और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे क्योंकि हम इसमें पानी नहीं डाला, इसलिए जलने का डर है, तो इसलिए बीच में 1-2 बार इसको चलाना ज़रूरी है। 1 टेबल स्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे क्योंकि ये पकने के बाद बहुत कम हो जाता है, तो थोड़ा सा हो जाता है, इसीलिए हम स्टार्टिंग में नमक कम डालना चाहिए। अगर हमको कम लगे तो टेस्ट करने के बाद में ऐड कर लेना चाहिए नमक। अब हम इसको हल्की आंच पर थोड़ी देर ढक कर के पकाएंगे, उसके बाद खोल कर देखेंगे। 5 से 10 मिनट तक हमने इसको पकाया है। टमाटो गलने लगे हैं, अभी हम इसको 5 मिनट पकाएंगे क्योंकि इसमें अभी पानी है। थोड़ा सा इसको हम भूनेंगे, जो इसमें पानी दिखाई दे रहा है ये खुश्क हो जाएगा। लगभग सब्ज़ी बन गई है, देखिए पानी भी खुश्क हो गया है और इसमें ये देखिए घी सेपरेट होने लगा है, इसका मतलब है सब्ज़ी खाने के लिए तैयार है। ये हमने हरी मिर्च के साथ बनाई है, आप चाहें तो इसको लाल मिर्च पाउडर के साथ भी बना सकती हैं। हरी मिर्च से इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है।
और नमक इसमें थोड़ा कम ही डालना चाहिए क्योंकि ये बहुत कम हो जाती है बनने के बाद। थोड़ा सा हम हरा धनिया डालेंगे इसमें, इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। चलिए डिश आउट करते हैं। अब हम थोड़ा सा हरा धनिया इसमें डालेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर रेसिपी की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।